तो हेलो गाइस, ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक डिजिटल मीटर बहुत कई साल पहले फेंक दिया था मैंने। तो मैं नया ले आया था। नया भी मेरा डीसी की जगह एसी लगा दिया तो वो फूक गया था। तो मैंने पुराना वाला ये निकाला, तो इसमें क्या दिक्कत निकली। तो चलिए इसमें बैटरी चेंज करके देखते जाएंगे। तो ये रिपेयर भी होता है, कभी कभी कबाड़ भी काम में आ जाता है। तो ऐसे फेंके नहीं, सबसे पहले उसको टेस्ट कर लिया करें। तो वो पहले वाला मीटर जो था, तो मैंने उसको डीसी की जगह पे एसी की रेंज पर लगा दिया था, इसलिए वो फूक गया था। तो ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल ठीक है, पुराना था बिल्कुल। तो अगर हमारी जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें दोस्त।